यूजुअली आप हमें गेमिंग पीसी बिल्ड करते हो देखते होगे, लेकिन आज का जो ये बिल्ड है वो काफी डिफरेंट है। यूजर को NAS क्रिएट करना था। NAS क्या होता है? नेटवर्क अटैच्ड स्टोरेज होता है। बेसिकली एक सर्वर बोल सकते हो जिसमें मल्टीपल हार्ड ड्राइव लगा सकते हो। कंपोनेंट्स में हमारे पास MSI B450 MA Pro Max 3200G का प्रोसेसर है राइजन की तरफ से, 16GB की 2 रैम है, ADATA की XPG, 1TB की SSD है ADATA की, और कूलर मास्टर का SMPS है 550 वोल्ट का, और एंटेक का P101 साइलेंट कैबिनेट है जो 8 हार्ड ड्राइव तक सपोर्ट करता है 3.5 इंच वाली, और ये टोटली कस्टम रिक्वायरमेंट पे हमने बिल्ड किया है। और गेमिंग पीसीज भी हम बिल्ड करते हैं, तो अगर आपको कुछ इंक्वायरी है तो हमारी शॉप विजिट कर सकते हैं। हमारी शॉप वडोदरा में है और स्क्रीन के ऊपर हमारा नंबर भी आपको मिल जाएगा। थैंक यू।